हेलो। अब भाई तूने अभी गाड़ी दी थी ना थोड़ी सी ये अपना चौक नहीं आता घर से राइट निकल के, उधर थोड़ी सी लग गई यार वो साइकिल वाले ने मार दी वो एटलस। हाँ हाँ, एटलस साइकिल जो आती है छोटा सा ही स्क्रैच है, ये अपना पानी या कपड़ा लेगा ना उसी से मिट जाएगा, ज़्यादा कुछ डैमेज नहीं है हाँ बस एक इशू है, वो ना अभी स्टार्ट नहीं हो रही मेरे भाई, तो मैं यहीं तेरे को लोकेशन भेज रहा हूँ, तू आके उठा लियो, मैं थोड़ा लेट हो रहा था ना।